अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, तो कैसे हैं आप? उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे। तो आज मैं आपको लेकर आया हूँ लाहौर के बहुत ही मशहूर पार्क गुलशन इकबाल पार्क में। तो दोस्तों, ये पार्क ना सिर्फ लाहौर बल्कि पूरे पाकिस्तान में अपनी खूबसूरती और कुदरती माहौल के लिए जाना जाता है। तो चलिए आपको अंदर से पार्क की सैर करवाते हैं। तो दोस्तों, ये पार्क तकरीबन 67 एकड़ पर फैला हुआ है और यहाँ पर हर तरफ सब्ज़ा, रंग बिरंगे फूल और ऊंचे ऊंचे दरख्त नज़र आते हैं। ये आप देख रहे हैं सुबह का कितना प्यारा मंजर है। ये जगह उन लोगों के लिए बेहतरीन है जो शहर की भाग दौड़ से निकल कर सुकून के चंद लम्हे गुजारना चाहते हैं। तो चलिए आपको ये सारी सैर करवाते हैं पार्क की। तो दोस्तों, इस पार्क की सबसे अच्छी बात यह है कि सिर्फ बड़ों के लिए नहीं बल्कि बच्चों के लिए भी एक जन्नत है। यहाँ पे बच्चों के लिए स्लाइड्स, स्विंग्स और राइड्स मौजूद हैं जहाँ वो खूब इंजॉय करते हैं। दोस्तों, आप ये देख सकते हैं, ये बहुत ही प्यारे प्यारे ट्रैक्स बने हुए हैं और यहाँ पे लोग सुबह सुबह आए हैं वॉक करने के लिए। ये यहाँ पे बहुत ही बड़ा ग्राउंड है जहाँ पे कुछ लोग फुटबॉल खेल रहे हैं और आगे आगे मैं आपको सारा कुछ दिखाता हूँ। तो ये आप लोग देख सकते हैं कितना प्यारा मंजर है। यहाँ पे फूड स्टॉल लगते हैं शाम के बाद। तो अभी सुबह का टाइम है तो ये सब कुछ बंद है। यहाँ पे प्लेइंग एरिया है किड्स का और इसके अलावा यहाँ पे एक झील है और इसके अलावा वहाँ पे लोग बोटिंग भी करते हैं। तो दोस्तों, पार्क के अंदर मौजूद आर्टिफिशियल झील पार्क की खूबसूरती को और भी बढ़ा देती है। लेक के इर्द गिर्द बैठने का अलग ही मज़ा है, ख़ास तौर पर शाम के वक्त जब हल्की हल्की हवा चल रही हो। तो दोस्तों, यहाँ पर मुख्तलिफ़ जानवरों के बड़े बड़े मॉडल्स और डेकोरेटिव स्कल्पचर भी लगाए गए हैं जो बच्चों और बड़ों दोनों के लिए अट्रैक्शन पैदा करते हैं। हर जगह कोई ना कोई फ़ोटो स्पॉट है जहाँ आप अच्छे से फ़ोटो शॉट ले सकते हैं। ये बहुत ही प्यारा मंजर है, सुबह का वक्त है और आपको भी ज़रूर विज़िट करना चाहिए ये पार्क। दोस्तों, गुलशन इकबाल पार्क की सबसे ख़ास चीज़ों में से यहाँ पर मौजूद अल्लामा मोहम्मद इकबाल का मुजस्मा है। इकबाल, जिन्हें हम शायर मशरक़ कहते हैं, ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि पूरी दुनिया के मुसलमानों के लिए इंस्पायरेशन हैं। इनकी पोइट्री और सोच ने आज़ादी की तहरीक को नई रूह बख्शी। ये मुजस्मा उनकी याद दहानी है कि हम अपनी तारीख़ और अपने हीरोज़ को हमेशा याद रखें। यहाँ अक्सर लोग आकर पिक्चर लेते हैं और अपने बच्चों को भी इकबाल के बारे में बताते हैं ताकि आने वाली नस्लें भी उनके ख्वाबों और पैगाम को समझ सकें। दोस्तों, यहाँ पार्क में राइड्स, स्लाइड्स और स्विंग्स मौजूद हैं। ये आप देख सकते हैं, बारिशों की वजह से पानी यहाँ पे खड़ा हुआ है और बच्चे खूब खेलते हैं, इंजॉय करते हैं। ये आप देख सकते हैं, सुबह के वक्त कुछ लोग जो है वो फुटबॉल खेल रहे हैं। तो दोस्तों, यहाँ खूबसूरत परिंदों का पिंजरा भी मौजूद है। अंदर मुख्तलिफ़ क़िस्म के रंग बिरंगे ये आप परिंदे देख सकते हैं। ये जगह ख़ास तौर पर बच्चों के लिए बहुत इंटरेस्टिंग है क्योंकि वो करीब से परिंदों को देख सकते हैं। और ये बारिशों की वजह से यहाँ पे पानी खड़ा हुआ है जो कि बहुत ही ब्यूटीफुल मंजर शो कर रहा है। तो दोस्तों, ये इकबाल पार्क की दिलचस्प जगहों में से एक जगह बोटिंग एरिया भी है। यहाँ आप कश्ती पर बैठकर खूबसूरत झील के इर्द गिर्द घूम सकते हैं। पानी की हल्की हल्की लहरें, परिंदों की आवाज़ें और इर्द गिर्द का सब्ज़ा आपकी राइड को मज़ीद पीसफुल बना देता है। ज़्यादातर यहाँ पे फैमिलीज़ और कपल बोटिंग का मज़ा लेते हैं, ख़ास तौर पर शाम के वक्त जब डूबते सूरज की रोशनी झील के पानी पर पड़ती है तो और भी इसका खूबसूरत मंजर शो करती है। दोस्तों, इस बोटिंग की आलमोस्ट 50 रुपीज़ टिकट है। कुछ लोग बोटिंग के दौरान सेल्फ़ीज़ और वीडियोज़ भी बनाते हैं। यकीन करें, ये शॉट्स बहुत ही सिनेमैटिक निकलते हैं और अगर आप फ़ोटोग्राफी पसंद करते हैं तो आपको ज़रूर विज़िट करना चाहिए। ये आप देख सकते हैं, ये प्लेइंग एरिया है किड्स के लिए। यहाँ पे किड्स खेलते हैं, कूदते हैं और पार्क में आके खूब इंजॉय करते हैं। और आए तो इस पार्क को मिस मत कीजिएगा क्योंकि ये जगह हर उम्र के लोगों के लिए एक बेहतरीन तफरीही मुकाम है।
तो दोस्तों उम्मीद है कि ये व्लॉग आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को लाजमी दबा दीजिएगा ताकि आपको आने वाली मेरी हर वीडियो की अपडेट मिलती रहें। अगली बार किसी और खूबसूरत जगह पर आपको लेकर चलूँगा इंशाअल्लाह। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।